आज तुम्हें मर जाऊंगा अगर मुझे कुछ नहीं मिला तो। सबसे पहले मैं इस घोड़े को तोड़ के देखता हूं, इसमें मुझे क्या मिलता है। अरे दोस्तों, इसमें तो मुझे कुछ भी नहीं मिला। अब मैं इस बड़ी सी कुत्ता को तोड़ के देखता हूं, इसमें मुझे कुछ मिलता है या नहीं। अरे दोस्तों, इसमें भी मुझे कुछ नहीं मिला। अब इस सुअर को फोड़ कर देखता हूं, इसमें कुछ मिलता है या नहीं। अरे दोस्तों, इसमें भी मुझे कुछ नहीं मिला। अब मैं इस बतख के बच्चे को तोड़ कर देखता हूं, इसमें मुझे कुछ ना कुछ तो जरूर मिलेगा। अरे दोस्तों, इसमें कुछ तो है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। अरे दोस्तों, इसमें तो मुझे बतख का बच्चा ही मिला।